सर्दी और खांसी बहुत ही तेजी से ठीक होगी। बस इसके लिए आप 1 से 2 पिपली लीजिए और तवे में डालकर धीमी आंच में अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। जब ये अच्छे से ठंडी हो जाए तब पेस्टल में डालकर क्रश करिए और इसका बारीक पाउडर बना लीजिए। अब इसमें डालिए 3 से 4 चम्मच शहद और इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करिए। दिन में 2 बार सुबह और रात को खाने के बाद करीब आधा छोटा चम्मच लीजिए। इन्हें साथ में लेने से यह ब्लॉक हुए एयरवेज को तेजी से खोलता है, म्यूकस को हटाता है, जिससे सर्दी खांसी में बहुत ही तेजी से आराम मिलता है। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और इसी तरीके के और हेल्दी वीडियोस के लिए मुझे अभी फॉलो करिए।